सुंदर सा शहर था जिसका नाम था मुस्कान विला। इस शहर में हर सुबह सूरज की किरणें मुस्कुराती हुई आती थीं। यहाँ के पेड़ हरे थे, फूल रंग बिरंगे थे और सबसे खास बात, यहाँ के लोगों की मुस्कान एक समय की बात है, एक सुंदर सा शहर था जिसका नाम था मुस्कान विला। इस शहर में हर सुबह सूरज की किरणें मुस्कुराती हुई आती थीं। यहाँ के पेड़ हरे थे, फूल रंग बिरंगे थे और सबसे खास बात, यहाँ के लोगों की मुस्कान बहुत प्यारी थी। लोग कहते थे कि मुस्कान विला में रहने वाले बच्चों के दांत हमेशा चमकते रहते हैं। इसी शहर में एक स्कूल था, रेनबो स्कूल। इस स्कूल में पढ़ाती थी मिस ग्रेस। मिस ग्रेस बच्चों की बहुत प्यारी टीचर थीं। वे पढ़ाई को खेल, गीत और कहानी के रूप में सिखाती थीं। बच्चे उन्हें कहानी वाली मैम कहते थे। रेनबो स्कूल में 2 बच्चे बहुत मशहूर थे, एथन और लिली। एथन बहुत चंचल था। उसे खेलना, दौड़ना और हंसना बहुत पसंद था, लेकिन उसे चॉकलेट, टॉफ़ी, जेली और कोल्ड ड्रिंक भी बहुत पसंद थे। लिली बहुत मासूम थी। उसे केक, बिस्किट और मिठाई बेहद पसंद थी। दोनों रोज़ ब्रश तो करते थे, लेकिन ठीक से नहीं, कभी जल्दी जल्दी, कभी भूल कर, और रात में तो अक्सर ब्रश करना रह ही जाता था। फ्लॉस के बारे में दोनों ने कभी सुना ही नहीं था। एक सुबह लिली उठ बोली, मम्मी, मेरे दांत में अजीब सा दर्द हो रहा है। मम्मी ने देखा तो लिली उदास थी। एथन बोला, कोई बात नहीं लिली, स्कूल चलेंगे, सब ठीक हो जाएगा। लेकिन स्कूल में भी लिली का दर्द कम नहीं हुआ। वह हंस नहीं पा रही थी। मिस ग्रेस ने तुरंत नोटिस किया। मिस ग्रेस ने प्यार से पूछा, लिली, क्या हुआ? लिली बोली, मैम, मेरे दांत में दर्द है। मिस ग्रेस मुस्कुराई और बोली, आज हम दांतों की जादुई दुनिया की सैर करेंगे। उन्होंने अपनी पुरानी जादुई किताब निकाली। किताब खुलते ही रोशनी फैल गई। आंखें बंद करो और मेरे साथ चलो फू। तीनों पहुंच गए टूथी लैंड। यह एक अनोखी जगह थी। यहाँ दांत बोलते थे, ब्रश गाते थे, फ्लॉस उड़ती थी और पानी की बूंदें नाचती थीं। लेकिन तभी उन्होंने एक दांत को रोते देखा। उसमें छोटा सा काला छेद था। अचानक हंसी की आवाज आई। हा हा हा, सामने आया बैक्टीरिया बॉबी। बॉबी बोला, जब बच्चे मीठा खाते हैं और ब्रश ठीक से नहीं करते, तब हम बैक्टीरिया आते हैं। उसने आसान शब्दों में समझाया। मीठा दांतों से चिपकता है, बैक्टीरिया उसे खाते हैं, एसिड बनता है, दांत कमजोर होता है, बनती है कैविटी। लिली डर गई। एथन ने ध्यान से सुना। तभी आवाज आई, डरो मत, आए ब्रश हीरो। उन्होंने गाना गाया, सुबह शाम ब्रश करो, दांतों को साफ रखो। ब्रश हीरो ने दिखाया कि गोल गोल ब्रश कैसे करते हैं। दांत चमकने लगे, हवा में चमक फैली और आई फ्लॉस फेरी। उन्होंने कहा, ब्रश हर जगह नहीं पहुंचता, मैं दांतों के बीच की सफाई करती हूँ। फ्लॉस घूमी और छुपी गंदगी बाहर आ गई। अब आए न्यूट्रिशन किंग। उन्होंने खेल शुरू किया। उन्होंने पूछा, कौन सा खाना दांतों के लिए अच्छा है? एथन बोला, दूध। लिली बोली, फल और सब्जियां। न्यूट्रिशन किंग खुश हो गए। उन्होंने कहा, दूध, फल, सब्जियां, मेवे दांतों को मजबूत बनाते हैं। एक नीली बूंद उछली, मैं पानी हूँ। खूब पानी पीने से मुंह साफ रहता है, एसिड बह जाता है, दांत खुश रहते हैं। डॉक्टर दांतू आए। उन्होंने कहा, हर 6 महीने में दांतों की जांच जरूरी है। उन्होंने लिली के दांत को ठीक किया। एथन बोला, अब मैं रोज सुबह और रात ब्रश करूंगा। लिली बोली, मैं फ्लॉस भी करूंगी और मिठाई कम खाऊंगी। मिस ग्रेस मुस्कुराई। फूं, तीनों वापस स्कूल आ गए। अब लिली हंस रही थी। एथन समझदार बन गया था। स्वस्थ दांत, प्यारी मुस्कान, दिन में 2 बार ब्रश, फ्लॉस जरूर करें, पौष्टिक खाना खाएं, खूब पानी पिएं, दांतों की जांच कराएं। एक खुशहाल शहर था मुस्कान विला, जहां बच्चे हमेशा मुस्कुराते रहते थे। इसी शहर के रेनबो स्कूल में पढ़ाती थीं प्यारी टीचर मिस ग्रेस। वे बच्चों को कहानी और खेल के जरिए पढ़ाती थीं। स्कूल में 2 अच्छे दोस्त थे, एथन और लिली। दोनों बहुत चंचल थे और उन्हें चॉकलेट, टॉफी और मिठाइयाँ बहुत पसंद थीं। वे ब्रश तो करते थे, लेकिन कभी ठीक से नहीं। रात में ब्रश करना तो अक्सर भूल ही जाते थे। फ्लॉस के बारे में तो उन्होंने सुना ही नहीं था। एक दिन लिली के दांत में जोर का दर्द होने लगा। वह उदास हो गई और हंस भी नहीं पा रही थी। स्कूल में मिस ग्रेस ने यह देखा और प्यार से पूछा। फिर उन्होंने कहा, आज हम दांतों की जादुई दुनिया की सैर करेंगे। मिस ग्रेस की जादुई किताब खुली और तीनों पहुंच गए टूथी लैंड। वहां दांत बोलते थे और ब्रश गाते थे, लेकिन एक दांत रो रहा था क्योंकि उसमें काला सा छेद था, कैविटी। तभी वहां आया बैक्टीरिया बॉबी। उसने बताया कि जब बच्चे ज्यादा मीठा खाते हैं और ठीक से ब्रश नहीं करते,
तो बैक्टीरिया मीठे से एसिड बनाते हैं, जिससे दांत कमजोर होकर कैविटी